अजिप्रो एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका उपयोग विभिन्न प्रकार के जीवाणु संक्रमणों के इलाज के लिए किया जाता है। ये दो ताकत में आता है, अजिप्रो 250 और अजिप्रो 500। यहाँ उपयोग, सामग्री, ये कैसे काम करता है, प्रभाव, दुष्प्रभाव और अजिप्रो 250 और 500 का उपयोग करने का एक विस्तृत अवलोकन है। अजिप्रो 250 और 500 के उपयोग। अजिप्रो का उपयोग जीवाणु संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है, जैसे श्वसन पथ के संक्रमण, जैसे निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, त्वचा और कोमल ऊतक संक्रमण, जैसे सेल्यूलाइटिस, इम्पेटिगो, यौन संचारित संक्रमण, जैसे गोनोरिया, क्लेमिडिया, कान और गले में संक्रमण, जैसे स्ट्रेप थ्रोट, टॉन्सिलिटिस, मूत्र पथ के संक्रमण, जैसे मूत्राशय में संक्रमण। अजिप्रो 250 और 500 का उपयोग डॉक्टर द्वारा निर्धारित अन्य स्थितियों के लिए भी किया जा सकता है। अजिप्रो 250 और 500 की सामग्री। अजिप्रो में सक्रिय संघटक अजिथ्रोमाइसिन है, जो एंटीबायोटिक दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है जिसे मैक्रोलाइड्स कहा जाता है। अजिथ्रोमाइसिन बैक्टीरिया के प्रोटीन संश्लेषण को रोककर काम करता है, बैक्टीरिया को बढ़ने और फैलने से रोकता है। अजिप्रो में लैक्टोज, मैग्नीशियम स्टीयरेट और सोडियम लॉरिल सल्फेट सहित कई निष्क्रिय तत्व भी शामिल हैं। अजिप्रो 250 और 500 कैसे काम करता है? अजिप्रो बैक्टीरिया के प्रोटीन संश्लेषण को रोकता है, जो बैक्टीरिया को बढ़ने और फैलने से रोकता है। ये संक्रमण को दूर करने और बुखार, खांसी और दर्द जैसे लक्षणों को कम करने में मदद करता है। अजिप्रो 250 और 500 के प्रभाव। अजिप्रो का मुख्य प्रभाव जीवाणु संक्रमण का इलाज करना है। दवा शुरू करने के कुछ दिनों के भीतर बुखार, खांसी और दर्द जैसे लक्षणों में सुधार होना शुरू हो जाना चाहिए। पूरी निर्धारित अवधि के लिए दवा लेना महत्वपूर्ण है, भले ही लक्षणों में सुधार हो, ये सुनिश्चित करने के लिए कि संक्रमण का पूरी तरह से इलाज किया जाता है।